आज मैं बिना फ्रिज का इस्तेमाल किए 10 सेकंड के अंदर बर्फ जमा के दिखाने वाला हूँ, क्योंकि आज से कुछ दिन पहले मेरे इंस्टाग्राम में ये वाली वीडियो आई थी जिसमें 1.7 मिलियन लाइक हैं। बिना फ्रिज के बर्फ जमाने के लिए मुझको कुछ सामान चाहिए था, जिसको लेने के लिए मैं बाहर आता हूँ तो इनो तो दुकान में मिल जाता है, लेकिन नींबू जूस की दुकान से लेना पड़ता है। और अब बस एक बर्तन में पानी लेके थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। जैसे की पहले नींबू काट के पानी में डालता हूँ, उसके बाद उसी में इनो भी डाल देता हूँ और अब बस इसमें 4 चम्मच नमक डालना था। उसके बाद हमारी बर्फ बन के तैयार हो जाएगी। लेकिन भाई इतना सब कुछ करने के बाद जैसे ही मैं सबको अच्छे से मिला रहा था, बर्तन से धुआं निकलने लगा। अब इतना सब कुछ देखने के बाद मुझे लगा कि बर्फ बन के तैयार हो गई, लेकिन भाई ये तो फेक निकला। इंस्टाग्राम की वीडियो किसी मतलब की नहीं थी। बाकी अगर आपको पता हो कि इसमें बर्फ कैसी जमी तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना।